हेलो फ्रेंड्स, मैकेनिकल वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बहुत ही अच्छी जानकारी के बारे में बात करेंगे दोस्तों। हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आज इसी के टॉपिक में बात करने वाला हूं दोस्तों। ये जो टॉर्च है दोस्तों, ये चार्ज होने पे तो चार्ज ले रहा है दोस्तों, लेकिन जल नहीं रहा है दोस्तों। देखिए, हल्का जलेगा दोस्तों। मैं आपको कैमरा जूम करके दिखाता हूँ। देखिए, बहुत बहुत ही धीरे चल रहा है दोस्तों। देखिए, बहुत ही धीरे चल रहा है दोस्तों। या तो फ्रेंड्स इसका स्विचिंग ख़राब है, स्विच, या तो फिर इसका बल्ब तो ठीक लग रहा है दोस्तों। चार्जिंग में भी ठीक हो रहा है। हमको इसको खोल के देखना होगा दोस्तों, क्या प्रॉब्लम है इसका अंदर। तो मैं खोल के देखता हूँ। बने रहिए दोस्तों इस वीडियो में। देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको पहले ढक्कन खोल लेता हूँ। एक यहाँ पर स्क्रू है दोस्तों। मैं इसको जल्दी से ओपन करके आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये तो मैंने बैटरी चार्ज कर लिया है। ये बैटरी मैंने चार्ज कर लिया है दोस्तों। मैं अब इसमें लगा के देखता हूँ दोस्तों। इससे पहले मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ, कितना वोल्टेज है इसमें। फ्रेंड्स, मैं मल्टीमीटर का वोल्टेज पे सेट कर लेता हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, ये तो मैंने कनेक्ट कर दिया है। मैं इसको पूरा फिट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं स्विच ऑन करके दिखाता हूँ आप लोगों को। देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी लाइट दे रहा है दोस्तों। मैं इसको फिट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। उसके बाद